तो गाइस गेम लैब्स ने एक के बाद एक गेमिंग मार्केट में गेम्स की भरमार सी लगा दी है। पहले हैंड क्रिकेट, लूडो, स्नेक्स एंड लैडर्स, फिल द बॉक्स और अब बिग वन विंस। जी हाँ, बहुत ही शानदार तरीके से एक के बाद एक गेम्स लॉन्च करते जा रहे हैं केएम लैब्स। तो सबसे पहले तो मैं केएम लैब्स का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि उन्होंने हमारे लिए ताबड़तोड़ काम करते हुए एक पर एक गेम्स वो लाए। और अब बात करते हैं वीडियो की। तो आज हम बात करने वाले हैं इन्हीं में से ताबड़तोड़ गेम बिग वन विंस की। तो मेरी आवाज आपको थोड़ी अजीब सी लग रही होगी, तो इसका कारण यह है कि थोड़ी तबीयत नासाज है मेरी, तो आप कंटेंट पे ध्यान दीजिएगा। तो कैसे खेलना है इस गेम को, क्या होता है क्या नहीं होता है, सब जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर सिलेक्ट कर लीजिएगा ताकि आपको हमारे आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। हमारे व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप्स को आप हमारे अबाउट पेज से ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल सर्वस्व आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे यूट्यूब चैनल के होम पेज से। उसमें आपको सब कुछ देखने को मिलेगा, कॉमेडी, म्यूजिक, सब कुछ। अगर आप स्टोरीज के शौकीन हैं तो आप मुझे प्रतिलिपि पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए ज्यादा वक्त जाया ना करते हुए वीडियो का आगाज करते हैं। तो गाइज हम आ चुके हैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर और चलेंगे डाइस गेम्स में और देखेंगे कि किस तरह हम खेल सकते हैं बिग वन विंस ये वाला गेम, यानी सबसे ज़्यादा राउंड जिसने जीते वही है इस गेम का सिकंदर। तो चलिए चलते हैं डाइस गेम्स में। तो डाइस गेम को ओपन कर लिया है मैंने। यहाँ पे सारे ऑप्शन सेम ही हैं, कुछ नए अपडेट्स आए हैं, लेकिन फ़िलहाल आज हम बात करेंगे बिग वन विंस की। अगर आपको जो बाकी अपडेट्स आए हैं उन पर वीडियो चाहिए तो आप कमेंट में बता सकते हैं। तो थोड़ी मेरी आवाज़ आपको अजीब सी लग रही होगी क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सी नासाज है, तो आप कंटेंट पे ध्यान दीजिएगा, आवाज़ पर नहीं। तो चलेंगे हम। सबसे पहले तो हम प्ले वर्सेस रोबोट्स यानी एआई रोबोट्स के साथ खेलेंगे। मैं आपको प्लेयर्स के साथ खेल के अभी नहीं दिखाऊंगा क्योंकि सेम प्रोसेस है प्लेयर्स के साथ भी और रोबोट्स के साथ भी। प्लेयर में भी जिसने सबसे पहले 15 राउंड कंप्लीट किए, 15 राउंड में आगे बता रहा हूँ, आपको समझ में आ जाएगा। आप 5 राउंड, 15 राउंड और 10 राउंड तीनों फॉर्मेट में खेल सकते हैं इसे। तो जिसने भी जिस फॉर्मेट में खेल रहे हैं, सपोज 5 में खेल रहे हैं तो जिसने भी सबसे पहले 5 राउंड जीत लिए वो रैंक 1 पे आ जाएगा। 10 में खेल रहे हैं तो भी ऐसे ही है, 15 में तो भी ऐसे ही है। तो चलेंगे। अब यहाँ गेम सेलेक्ट करना है, पहले से ही मैंने सिलेक्ट कर रखा है बोर्ड। अब ये 15 राउंड्स में सिलेक्टेड है। मैं डिफ़ॉल्ट में आपको 5 राउंड खेल कर दिखाऊंगा क्योंकि अगर 15 राउंड्स का खेलूँगा तो काफ़ी लंबा गेम खींचेगा। हाँ, 5 राउंड्स। एक ही रोबोट के साथ खेलूँगा। अब गेम स्टार्ट करने से पहले आपको बता दूं, साउंड कस्टमाइजेशन में थोड़ी सी गड़बड़ होने के चलते आपको अजीब से साउंड सुनाई दे सकते हैं, जैसे कि रोलिंग डाइस वाला साउंड आपको तब सुनाई देगा जब ये स्टार्ट होगा। तो चलिए स्टार्ट करते थे। अब घुमाएंगे डाइस
और देखते हैं कि कैसे होता है। Roll a dice unavailable. You got 5 and 1. Equals 6 6. आया। Robot C's turn. Robot C got 2 and 5. ओ Equals 7. Robot C won this round. देखिए अब इसने Your एक turn. राउंड जीत Roll a लिया मेरे dice. से। अब जैसे ये 5 राउंड मेरे से पहले जीत गया तो ये जीत जाएगा ये मैच। चलिए मुझे जीतना है भाई। You got 3 and 3. अरे Equals ऐसे तो 6. जीत गया मैं। Robot C's turn. Robot C got 3 and 2. ओ वाह Equals यार। 5. Sanya Grata won this round. तो इस तरह Your से turn. क्लोज Roll a कॉन्टेस्ट होता है dice. तो मज़ा भी आता है, बहुत मज़ा आता है। You got 5 and 4. Equals 9. Robot C's turn. Robot C got 3 and 5. Equals 8. Sanya Grata won this round. बाप रे कितना Your turn. क्लोज हो Roll रहा a है। dice. You got 6 and 2. Equals 8. Robot C's turn. Robot C got 2 and 5. Equals 7. Sanya Grata won this round. Your turn. आगे Roll a खेलने से dice. पहले मैं कुछ आपको दिखाना चाहूँगा। स्वाइप राइट करेंगे हम। Robot C scored goal and 1. रोबोट्स सी का स्कोर है 1, यानी एक राउंड जीता ये। Sanya Grata scored goal and 3. और मेरा स्कोर है 3 राउंड। चलिए Robot roll a देखेंगे dice. Got 6 and 1. क्या बात है। Equals 7. Robot C's turn. Robot C got 4 and 2. Equals 6. भाई साहब Sanya Grata won this round. Your turn. एक राउंड Roll a और। dice unavailable. You got 3 and 4. Equals 7. Robot C got 4 and 3. Equals 7. ओ Round यार tied. Your शिट, turn. Roll a dice. You got 1 and 6. Equals 7. क्या बात है, थाला फॉर अ Robot C's रीजन ये। turn. Robot C got 5 and 5. Equals 10. ओ Robot C won this round. चलिए एक राउंड Your ये turn. जीत गया। Roll a dice. You got 3 and 5. Equals 8. Robot C's turn. Robot C got 1 and 2. Equals 3. चलिए मैच कंप्लीट। Sanya Grata won this round. तो इस तरह मैंने 5 राउंड इससे पहले जीत लिए। Match completed. 5-2 रहा स्कोर, 2 राउंड वो जीत चुका था, 5 राउंड मैं जीत गया। Match 6 back to home. अब बैक करेंगे ऐसे। Dice game. ये जो साउंड आपको सुनाई दी है मैंने खुद लगाई है, तो आप चाहें तो कस्टम साउंड्स लगा के भरपूर आनंद ले सकते हैं। और एक बार फिर से मैं KM लैब्स का आभारी हूँ। उन्होंने गेम्स की भरमार लगा दी है मार्केट में। पहले हैंड क्रिकेट, लूडो, स्नेक्स एंड लैडर्स, बिजनेसमैन, एक फिल द बॉक्स नाम का गेम भी है। अगर आप कहेंगे तो मैं इस पर भी वीडियो बना दूंगा। तो चलिए इसी के साथ इस वीडियो का समापन करते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब चैनल को कीजिएगा, वीडियो को नहीं। तो मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Device lock.